मेरी पसंदीदा कविताओं की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए समकालीन हिंदी कविता के महत्वपूर्ण कवि भरत प्रसाद की एक महत्वपूर्ण प्रदीर्घ कविता। इस कविता का शीर्षक है अपनी मृत्यु का घोषणा पत्र। मौत की एकांत गहराई में रोज रोज भेंट होती है मृत्यु से। वो कहीं नहीं जाती, दबी रहती है भीतर कहीं, आशा निराशा भय अभय के बीच, पाने खोने के अंतराल में। अक्सर बहस करता हूं मृत्यु से, देखता हूं उसका निराकार चेहरा जिसका कोई पता नहीं। प्रतिदिन बदलती है चाल, भांप लेता हूं आहट डूबते सूर्य की विदाई में, रात के सन्नाटे में जागते हुए, विरक्ति भरने देने वाली संध्या के विस्तार में भी। अपने नाम से छिपा लेती है अपनी दर हकीकत, केवल मनुष्य पर धावा नहीं बोलती, केवल शरीर को शिकार नहीं बनाती। हर अस्तित्व का पीछा करना उसकी प्रकृति है, हर जन्म के पीछे घात लगाए रहना उसकी आदत। मौत की विश्वव्यापी चाल सबसे अदृश्य, सबसे रहस्यमय, जीवन के प्रति अबूझ आह से भर देने वाली, मृत्यु से बढ़कर कौन माया है। जीवन के प्रति अबूझ आह से भर देने वाली, मृत्यु से बढ़कर कौन माया है। देखा है मृत्यु का चेहरा दरख्तों की विदाई में, जड़ों की गहराई में, फूलों के झुके मुरझाव में, पतझड़ के आने जाने में, नवजात पत्तियों की रुलाई में, जो असमय ही मिट गई शाखाओं से बिछुड़कर। कौन जीता है बीच की अंतः पीड़ा जो जन्म के साथ उठती है। कौन सुनता है ऊंचाई से फूटती बीज की आकुलता। किसने सुना है हरियाली का हाहाकार जो दिन होते ही शुरू होता है। आर पार नाच रही है मृत्यु, हमारी हंसी में, उत्सव में, उत्थान में और पतन में, महानता और मामूलीपन में, अमरता की हर कोशिश में। समय भी मात खाता है मृत्यु के आगे, वक्त को साथी बना लेती है मौत। छेड़ दो तो महामारी, भगाना चाहो तो भयानक स्वप्न, आंखें मिलाओ तो खुद को खो देने का साक्षात्कार। अधूरी पड़ी पूर्णता की तड़प है मृत्यु, अधूरी पड़ी पूर्णता की तड़प है मृत्यु। पत्थरों को क्या पता मृत्यु उन्हें भी खा जाती है। चट्टानें टिक नहीं पाती मृत्यु के आगे, पानी का पानीपन पी जाती है। सभ्यताएं जन्म देने वाली नदियां रह जाती हैं मरी हुई माएं। जीवन बांटने वाली हवाएं बेजुबान दासियां हैं।
हिंसा आदत है मौत की, घात लगाकर बैठी रहती है नफरत के पीछे। ईर्ष्या से मानो जन जन्मांतर का रिश्ता हो। क्रोध से बढ़कर उसका कोई अपना नहीं। ताकतवर के लिए देवी है, पूछता रहता है जिसे जीवन भर सांस धर सांस। एहसास में आते ही जुबान खा जाती है, देखना खो बैठती है आंखें। बुद्धि विवेक को जैसे लकवा मार जाए। रुलाई इतनी की फूट नहीं पाती। मोह का दरिया बहता है अंग अंग से। धूल मिट्टी आकाश के प्रति अपनों से अलविदा होते हुए भी जीवन भर के दुश्मनों के लिए भी अपनों से अलविदा होते हुए जीवन भर के दुश्मनों के लिए भी जानवरों की निगाहों में लबालब चुप्पी है जो जन्म के साथ जन्म लेती है, विदा लेती है मृत्यु के बाद। कांपते हैं पक्षी ऊंचाई छूने के बावजूद हार जाते हैं अपने मामूलीपन के आगे। पुकारते हैं दिशाओं में, आकाश की शिराओं में, दरख्तों की भुजाओं में, प्रतिदिन प्रातःकाल से। क्या पता पलकें उठने गिरने जैसा जीवन कब बीत जाए। बूंद की तरह बंदी जान कब धूल में मिल जाए। मौत बनकर मौसम आशियाने पर कब बरस पड़े। कौन देखता है जीव जंतुओं के अंदर मौन के आंसू। कौन उतरता है गहरे उनकी लाचारी की जड़ों में, जैसे वो मरने की प्रतीक्षा में जीते हैं। उनके एकांत में, छिपाओ में, भय में डूबी नींदों में, पलायन की आदत में भी हवा की तरह पीछा करती है मृत्यु। पलायन की आदत में भी हवा की तरह पीछा करती है मृत्यु। मृत्यु के चंगुल में है दृश्य का रूप रंग, जादू, अदृश्य का छुप जाना। मृत्यु की पकड़ से बाहर कहां। मौत पर कोई नियम लागू नहीं होता। मौत खुद एक घोषित नियम है। कहीं भी कभी भी जीवन के किसी भी मोड़ पर दरवाजा खटखटा देती है। आकर्षण गिर जाता है विकर्षण में, स्वाद रह जाते हैं बेस्वाद। सुंदरता झूठा स्वप्न सिद्ध होती है। उमंगों की बेहिसाब उछाल मिट जाती है निराशा में। छाया जैसी कामनाएं मृत्यु की आहट पर आग की तरह विदा होने लगती है। शेष रह जाती है वस्तुएं मिट जाने के बाद भी, यादों में बसे उपकार की तरह, गुमनाम रीढ़ की भांति छोटी छोटी महानता के मानिंद, सिर से पांव तक कृतज्ञता में डुबोती। मोह का समुद्र है वस्तुएं, मिट मिट कर भी मिट्टी में दबे बीज जैसी। मोह का समुद्र है वस्तुएं, मिट मिट कर भी मिट्टी में दबे बीज जैसी।
सुनने की सीमा से परे हर तरफ बज रही है मौत। अहर्निश झनकार जैसी सोच में रिश्ता घाव है। कौन है जो ढूंढ पाया मृत्यु का पता, खोई लिया जिसने मृत्यु का राज, पा लिया अंतिम रहस्य, रच पाया मृत्यु का व्याकरण, था ले लिया जीते जी। नहीं है वाणी के वश में मृत्यु की व्याख्या। जीवन सीमित है मृत्यु से साक्षात्कार के लिए, परिणाम में प्रकट होती है, घटनाएं गवाह बनती हैं, रोज बदलती है मौत का पता, भेजती रहती है गुप्त संदेश समूची दुनिया में। घटने से पहले आहट देती है, सावधान करती है, प्रकट होने से पूर्व कायर सुनना नहीं चाहते। बहरापन कितना सुख देता है। साहसी सुन लेते हैं पदशाप, आंखें मिलाते हैं मौत से। मृत्यु के पार जाने की कला सिर्फ दुस्साहसी ही जानते हैं। जिसे मौत से बतियाना आ जाए उसे कभी नहीं डराती मौत। जिसे मौत से बतियाना आ जाए उसे कभी नहीं डराती मौत। जितना ही बचाया खुद को उतना खोता चला गया। जीने की अवसरवादी प्यास ने कितना कायर बना दिया हमें। असीम हो चली है खुद को खर्च करने की दीवानगी। जान ही गया आखिर बचने के लिए मिटा देने का कोई विकल्प नहीं। गला देना अपना वजूद खुद को पाने की शर्त है। डरती है उनसे मौत जो मिटना सीख जाता है। हार भी जाती है जिसने मृत्यु से हारना नहीं जाना। इज्जत बख्शती है उसे जिसे जीवन बांटना आ गया। हमें जीवित रखने में कितनों का वजूद मिट गया, हमें क्या पता। हमारी खुशियों की नींव में कितनों के सुख दफन है, हमने कब जाना। अवैध है हमारे चेहरे की चमक जिस पे मायूस चेहरे की उदासियां रक्त बनकर शामिल नहीं। अवैध है हमारे चेहरे की चमक जिस पे मायूस चेहरे की उदासियां रक्त बनकर शामिल नहीं। मृत्यु का न जन्म होता है न मृत्यु लहरों के उठने गिरने के बीच जीवित हो उठती है। परिवर्तन की आड़ में लेती है करवट। देह से विदा होती है अंतिम उम्मीद। विलुप्त हो जाती है ताकत स्वप्न देखने की। चेहरे की झुर्रियां वक्त की मार रह जाती है सूखती नदी की तरह देह की धारियों में। शेष बचते हैं जीवन के निशान। यकीनन तब साकार होती है मौत। हिसाब से ज्यादा हृदय का धड़कना, आत्मा में गड़ी हुई हताशा के कारण, सांसों की अटपट चाल, यूं ही बस आंसुओं में टूटते रहना, आदतन भरे रहना प्यार के अभाव से। हिसाब से बहुत ज्यादा, सीमा से बहुत आगे जीने की प्यास लग जाना हनक है मृत्यु की। सबसे कठिन चुनौती, सबसे विकट कसौटी, सबसे मौलिक सवाल है मृत्यु वैसी ही है जैसे
आग में छुपी राख, उठने में छुपा है गिरना, बियावान में मौजूद है पतझड़। मृत्यु वैसी ही है जैसे आग में छुपी राख, उठने में छुपा है गिरना, बियावान में मौजूद है पतझड़। मृत्यु एक पुल है, समय के आर पार मिला देती है शरीर को, शरीर की हकीकत से पहुंचा देती है वहां जहां से हम उठे थे। महागुरु है मृत्यु, अदम्य चेतावनी से भर देती है, भीतर अजीब चौंक मच जाती है, झटका देती है चालाकियों को, स्वार्थों का करती है पोस्टमार्टम, हमारी चमक को तार तार करती है, सिखाती है पाठ। शरीर एक अवसर है, कैलेंडर में टांक दी गई घटना की तारीख। मृत्यु से बढ़कर कौन है मेरा आलोचक, कौन है अचूक दवा। तौल देती है कर्मों की कीमत, फैसला करती है हम जिंदा रहें या नहीं। प्रश्न करती है कितना कामयाब हुए खुद से लड़ने की कोशिश में। आईना है मृत्यु, चिन्हों के बाहर एक विराम चिन्ह है, एक सीमा रेखा हमारी अर्थवत्ता और निरर्थकता को विभाजित करती हुई। आईना है मृत्यु, चिन्हों से बाहर एक विराम चिन्ह, एक सीमा रेखा हमारी अर्थवत्ता और निरर्थकता को विभाजित करती हुई। उतरना ही होगा मुझे अनाम दरख्तों के शरीर में, अदृश्य जड़ों के अतल में। मृत्यु के मरसिया जैसे सन्नाटे की शिराओं में, राख के दफन रहस्य में, अपने अंत की अटल नियति में भी। पढ़ जाना चाहता हूं चुप्पी की सारी लिपियां, बेजुबानियत की भाषा, बुझी निगाहों का व्याकरण, बेरंग होते फूलों का दर्द। सुन लेना चाहता हूं रोज रोज की पराधे से उठती अंतर की चीत्कार। देखना है मुझे भी अदृश्य रहने की कीमत, निशब्द होने की ताकत कैसी होती है, टूट जाने की संपन्नता जानना है मुझे। इनकार किए बगैर जीवन भी क्या, इनकार जिए बगैर जीवन भी क्या। नाउम्मीदी से भर जाना नए जन्म का आगाज है। कई बार मजबूती की पटकथा जमींदोज होने की जमीन पर लिखी जाती है। नाउम्मीद सी से भर जाना नए जन्म का आगाज है। कई बार मजबूती की पटकथा जमींदोज होने की जमीन पर लिखी जाती है।